अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं, बम्बाट हैं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पोल्ट्री बिज़नेस के हवाले से कि ये कारोबार कैसा है। बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये कारोबार कैसा है, एक्चुअल में ये कारोबार कैसा है। और दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे कि क्या सिर्फ तजर्बाकार लोग ही ये काम कर सकते हैं या छोटे बच्चे, स्टूडेंट्स और ख़वातीन भी ये काम कर सकती हैं। और तीसरा पॉइंट हमारा ये होगा जो कि बड़ा मेन है कि क्या अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग करते हैं तो क्या आपको नफ़ा होता भी है या नुकसान होता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी, कमेंट्स भी अक्सर आ रहे होते हैं कि इसमें प्रॉफिट नहीं है, इसमें प्रॉफिट नहीं है। तो उस हवाले से मैं आज आपको गाइड करूंगा, क्योंकि अगर आपने पोल्ट्री फार्मिंग करनी है तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि इसमें नफ़ा है या नुकसान है, या आप ये काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और सबसे पहले हम चलते हैं फार्म के अंदर और देखते हैं कि हमारे जो है चिक्स इस टाइम क्या कर रहे हैं। माशाल्लाह बड़ी प्यारी ग्रोथ हो रही है और इन्होंने बड़े ही खूबसूरत किस्म के जो है ना चूज़े बनना है। और इस टाइम पेट वगैरह इनका फुल है, डाइट वगैरह इनको फुल दे दी हुई है। अगर आप पालने का तरीका सीखना चाहते हैं तो आप हमारी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों पोल्ट्री फार्मिंग सबसे पहले कि करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों पोल्ट्री फार्मिंग आपको सबसे पहले जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपको पोल्ट्री फार्मिंग करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए, इसकी वजह मेरी नज़र में जो ये है कि पोल्ट्री फार्मिंग सिर्फ 2 घंटे काम है दिन के अंदर। ठीक है दोस्तों, दिन के अंदर सिर्फ आपने 2 घंटे काम करना है। 1 घंटा सुबह काम करना है, 1 घंटा आपने शाम काम करना है, तो आपका काम ओवर। ठीक है, इसके अलावा आपको कोई काम नहीं है। आपने 1 घंटा सुबह लगा लिया, 1 घंटा शाम लगा लिया। अब कोई भी बिज़नेस ऐसा नहीं है जिसमें आप 2 घंटे काम करें, या कोई भी जॉब ऐसी नहीं है कि सिर्फ दिन में 2 घंटे आपने काम करना हो। ठीक है, ये आपको भी अच्छे से पता है। तो दूसरे नंबर पे कि क्या ये तजर्बाकार लोग ही सिर्फ ये काम कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने 8 से 10 चिक्स, मैं उसकी एक वजह आपको बताता हूँ। 8 से 10 चूज़े अगर आपने पालने हैं ना दोस्तों, वो आसानी से छोटा बच्चा भी पाल सकता है। उसमें मसले मसाइल बहुत कम आते हैं, बीमारियां बहुत कम आती हैं, डाइट की कमी नहीं होती। 10 चूज़ों की डाइट आप आसानी से पूरी कर लेते हैं। इस वजह से वो 10 के 10 चूज़े कामयाबी से पाल सकते हैं आप। ठीक है, अगर हम बात करें कि 100, 200, 300 चूज़ा पालना है आपने, तो फिर क्या मसाइल आएंगे दोस्तों। जब 200-300 चूज़ा आप पालते हैं ना, उसका जो सबसे बड़ी वजह होती है ना, एक वो ये होती है कि जैसे ही एक चूज़े को बीमारी आती है या एक चूज़े को कोई मसला बनता है, तो सारे चूज़े उससे बीमार हो सकते हैं और आपको लॉस भी हो सकता है अच्छा खासा। ये बात आपको पता होनी चाहिए फार्मिंग स्टार्ट करने से पहले। लॉस के लिए भी आपका माइंड तैयार होना चाहिए कि मुझे लॉस भी हो सकता है। आपने 200-300 बर्ड डाले हैं, एक बर्ड भी बीमार हो गया और आपने सुस्ती दिखाई, 3-4 दिन उसका इलाज नहीं किया, वो बीमारी फैलेगी और आपका सारे चूज़े भी ख़त्म हो सकते हैं, एक्सपायर हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस बात का आपने ख्याल रखना है। लेकिन अगर आप उस चूज़े को टाइम से, उस चूज़ों से, बाकी चूज़ों से अलग कर लेते हैं, तो आप जो है इस बीमारी से, इस मसले से बच सकते हैं। ये एक अलग टॉपिक है, इस पे मैंने पहले कई दफ़ा बात की हुई है। आप वो वीडियोस पुरानी मेरी सुन सकते हैं कि आपने इन चीज़ों से कैसे बचना है। फ़िलहाल का हमारा ये टॉपिक नहीं है। फ़िलहाल मैं आपको सिर्फ नफ़ा नुकसान दोनों आपके सामने रख रहा हूँ, एक टेबल के तौर पर, एक टेबल बना के। तीसरा पॉइंट आ गया कि क्या जो है ये इसमें नफ़ा है या नुकसान है। बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे होते हैं कि भाई इसमें नफ़ा नहीं है, बस आप लोग मुर्गियां पालें और इनके अंडे खाएं और जैसी सर्दी ख़त्म हो आप इनको सेल कर दें या आप इनको खा जाएं। ऐसा भाई कुछ भी नहीं है। काम करने का तरीका आना चाहिए। अब ये देखें ना, अब आपको मैंने दिखाया था पिछली वीडियो में कि मैं इनको वेस्ट मटेरियल डालता हूँ। वेस्ट मटेरियल मतलब ये प्याज, लहसुन वगैरह सारा कुछ पड़ा है। ये देखें अभी भी वो 2-3 परिंदे गोभी खाने के अंदर मसरूफ़ हैं, गोभी के जो डंडल से होते हैं। ठीक है ना, अब ये मेरा फ्री है ये काम। अब मैं आपको पेट भरा हुआ चेक करवाता हूँ। मैंने इनको सिर्फ एक टाइम फीड डाली है। ये देखें, ये सारों के पेट देखें किस तरह फुल भरे हुए हैं, लटक रहे हैं बल्कि ज़मीन के साथ। तो काम करने का तरीका आना चाहिए, प्रॉफिट निकालने का तरीका आना चाहिए। और दूसरी बात ये कि प्रॉफिट निकालने के लिए सबसे पहली जो चीज़ आती है कि आपने इनकी सस्ती से सस्ती फीड कैसे ख़रीदनी है, कहाँ से लेनी है, कैसे पालना है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है जी। और दूसरे नंबर पे जो चीज़ आती है, दूसरे नंबर पे जो चीज़ आएगी वो ये आएगी कि आपको सेल करने का एक्सपीरियंस सीखना पड़ेगा। सेल करना एक बहुत बड़ा फ़न है, मार्केटिंग करना एक बहुत बड़ा फ़न होता है।
अगर आपको बर्ड सेल ही ना करना आता, आपको कोई भी लूट के ले जाएगा, ठीक है ना, तो फिर आप कहेंगे कि जी मुझे तो नुकसान हो गया, पोल्ट्री फार्मिंग में तो बड़ा नुकसान है। ठीक है, मैंने तो देखा था, मैंने तो सुना था कि पोल्ट्री फार्मिंग में बड़ा फ़ायदा है। तो आप अपनी गलतियों को बेहतर करें, अपनी चीज़ों को बेहतर करें, ठीक है ना कि ये बस कहें कि हाथ पे हाथ रख के बैठ दें कि इसमें प्रॉफिट नहीं है। मार्केटिंग करना सीखें, सेल करना सीखें, परचेज़ करना सीखें, फिर प्रॉफिट आते हैं। ऐसे नहीं प्रॉफिट आ जाते बैठे बैठे। मैंने भी बड़े घाटे खाए हैं दोस्तों, ये नहीं है कि मैं बड़ा खिलाड़ा बन गया हूँ, मैं बड़ा प्लेयर बन गया हूँ, मैंने भी बड़े लॉस खाए हैं। ये चीज़ें, लॉस होगा तो एक्सपीरियंस होगा, प्रॉफिट होगा तो किस चीज़ का एक्सपीरियंस है, किसी चीज़ का भी नहीं। लॉस होगा तो आपको हैं, आपकी तबीयत यस होगी कि यार ये गलती मैंने दोबारा नहीं करनी ज़िंदगी में कभी भी। ठीक है, और ये वो वाला हिसाब है जो कहते हैं कि मुझसे प्रॉफिट नहीं निकल रहा या इसमें लॉस ही लॉस है। कि वो एक बंदा था ना, तो वो डॉक्टर के पास चला गया। वो कहता है कि डॉक्टर साहब मैं जिधर उंगली लगाता हूँ ना, मेरे जिस्म में बड़ी दर्द होती है। मैं हाथ पे उंगली लगाता हूँ, मेरे हाथ में दर्द है। मैं टांग पे उंगली लगाता हूँ, मेरे टांग में दर्द है। मैं सर पे उंगली लगाता हूँ, मेरे सर में दर्द है। तो डॉक्टर ने उसको कहा कि बेटा तुम जो है ना चीज़ को गलत एंगल से देख रहे हो। असल में दर्द तुम्हारे जिस्म में नहीं है, दर्द तुम्हारी उंगली में है। मतलब कि आप अपनी गलती को पॉइंट आउट करें, अपनी गलती को पकड़ें कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं। तो अगर आप इसकी एक मिसाल देता हूँ, आप पोल्ट्री फार्मिंग जो लोग कर रहे हैं, ठीक है, ब्रायलर की, लेयर की, अंडों के हिसाब से, गोश्त के हिसाब से, जो भी प्रोफेशनल पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं, तो आपकी नज़र में क्या उनको लॉस हो रहा है जो वो पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं? उनको लॉस हुई जा रहा है और वो फिर भी जो है बार बार पोल्ट्री फार्मिंग से जो है बार बार चूज़ा दोबारा डाल रहे हैं, दोबारा सेल कर रहे हैं। भाई प्रॉफिट हो रहा है तो वो दोबारा से इसको कर रहे हैं ना, री इन्वेस्ट कर रहे हैं, दोबारा से चूज़ा डाल रहा है, बड़ी चीज़ें हो रही हैं। ये ऐसे तो नहीं, कोई ऐसा तो नहीं है बंदा का जिसको लॉस हुई जा रहा है वो फिर भी जो है दोबारा बार बार चूज़ा डाली जा रहा है, री इन्वेस्ट करी जा रहा है और मार्केट में लोगों को फ्री में खिलाई जा रहा है कि भाई खा लो, मुझे लॉस हो रहा है। तो मतलब कि ये है कि आप अपनी चीज़ों को बेहतर बनाएं, ठीक है, मार्केटिंग करना सीखें, सेल करना सीखें और परचेज़ करना सीखें। दो मेन चीज़ हैं ये, पोल्ट्री के लिए नहीं टिप्स, ये आपकी हर बिज़नेस के लिए टिप है। सेलिंग और परचेजिंग आपको आ गई ना, समझो आपने दुनिया का एक सबसे बड़ा फ़न सीख लिया है। ठीक है, एक फ़न ये, दूसरा फ़न ये कि आप अपनी गलतियों को पकड़ना सीखें, ठीक है, कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं, और जो भी कारोबार कर रहे हैं आप वो देखें कि उसमें जो है उसको मैनेज कैसे किया जाता है। आप परिंदे की नेचर को समझें, जो मैंने परिंदा रखा है ये किस नेचर का है, ये गर्मी में रहना पसंद कर रहा है, सर्दी में रहना पसंद कर रहा है, ठीक है, खेलना पसंद करता है, क्या करना पसंद करता है, क्या खाना पसंद करता है। आप परिंदे की नेचर को समझें, हर टाइम दिमाग लगाएं, सोचें, फिर जाके जो है ना आप अपने आप को निखार सकेंगे और बिज़नेसमैन बन सकेंगे। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर और कमेंट लाजमी करना और हमारे चैनल सामा के बर्ड्स को सब्सक्राइब लाजमी करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।